सलजम में कई पौष्टिक तत्व होते हैं जो आपको सेहतमंद बनाए रखने में काफी मददगार साबित होते हैं। आपको सलाद के रूप में शलजम का इस्तेमाल जरूर करना चाहिए। सलजम में फाइबर सबसे ज्यादा होता है। इसे खाने से कब्ज की बीमारी को दूर किया जा सकता है। बीपी के मरीजों के लिए भी शलजम काफी फायदेमंद होता है। सलजम को ब्लड प्रेशर के मरीज भी खा सकते हैं। सर्दियों में हेल्दी रहना एक बेहद महत्वपूर्ण विषय माना जाता है। उसके लिए सभी को एक हेल्दी डाइट बनाकर रखना होता है। ऐसे में पौष्टिक फल और सब्जियों का रेगुलर सेवन काफी जरूरी होता है। इस सूची में सर्दियों में काफी हेल्दी सब्जियां होती हैं। इसमें से एक है शलजम, जो सर्दियों में मिलने वाली एक जड़ वाली सब्जी है। शलजम को कुछ लोग सलगम भी कहते हैं। यह हल्के सफेद और लाल रंग की होती है। शलजम का स्वाद काफी मूली जैसा होता है, लेकिन थोड़ी मीठी होती है। शलजम में कई पौष्टिक तत्व होते हैं जो आपको सेहतमंद बनाए रखने में काफी मददगार साबित होते हैं। लो कैलोरी शलजम वजन घटाने में मदद करती है। शलजम में विटामिन सी, कैल्शियम, फाइबर और कई जरूरी मिनरल्स पाए जाते हैं। आयुर्वेद में कई बीमारियों को ठीक करने में शलजम का इस्तेमाल किया जाता है। आचार्य बालकृष्ण ने शलजम के औषधीय गुणों के बारे में भी काफी बताया हुआ है। ऐसे में आइए जानते हैं शलजम में कौन सा विटामिन सबसे अधिक होता है और इसे खाने से कौन सी बीमारियां सर्दियों में दूर होती हैं। शलजम में विटामिन सी अच्छी मात्रा में पाया जाता है। ये सब्जी फोलेट यानी विटामिन B9, आयरन और कैल्शियम का अच्छा सोर्स मानी जाती है। आपको सलाद के रूप में शलजम का इस्तेमाल जरूर करना चाहिए। शलजम में फाइबर सबसे ज्यादा होता है। इसे खाने से कब्ज की बीमारी को दूर किया जा सकता है। शलजम सर्दियों में खांसी दूर करने में कारगर साबित होता है। सर्दियों में ज्यादातर लोग खांसी से परेशान रहते हैं। ऐसे में शलजम को डाइट में जरूर शामिल करें। ठंड में खांसी होने पर शलजम को काटकर, भूनकर, नमक डालकर खाना चाहिए। इससे खांसी में राहत मिलती है। इसके अलावा शलजम का सेवन बवासीर में भी राहत दिलाता है। जिन लोगों को मसालेदार और तीखा खाने की आदत है, उन्हें पाइल्स होने का खतरा बना रहता है। ऐसे लोगों को शलजम का इस्तेमाल जरूर करना चाहिए। फाइबर से भरपूर शलजम खाने से कब्ज की समस्या को दूर किया जा सकता है। आप शलजम के पत्तों का साग बनाकर भी खा सकते हैं। बीपी के मरीजों के लिए भी शलजम काफी फायदेमंद होता है। शलजम को ब्लड प्रेशर के मरीज भी खा सकते हैं। इसमें नाइट्रेट पाया जाता है, जो शरीर में ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में मदद करता है। शलजम खाने से आंखें भी स्वस्थ रहती हैं, क्योंकि इसमें ल्यूटीन होता है, जो आंखों के लिए काफी फायदेमंद होता है। तो दोस्तों, ये थे शलजम के सर्दियों में सेवन के खास फायदे। आपको बता दें और इस बात से अवगत भी करा दें कि उदय इंडिया की तरफ से दी जा रही यह सूचना केवल जानकारी मात्र के लिए। इसके सेवन के लिए किसी विशेषज्ञ की सलाह जरूर लें। धन्यवाद।